अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज मैं आया हुआ था अपने दोस्त के सेटअप पर। इन्होंने रखे हुए हैं बहुत से फैंसी कबूतर जो नकापोश हैं। कबूतरों की एक ख़ास बात यह है कि इनकी एक तरफ की आँख और है और दूसरी तरफ की आँख और है। उन्हें साथ में ये फैंसी मुर्गे और मुर्गियाँ भी रखी हुई हैं। इन फैंसी मुर्गों के साथ साथ इन्होंने हर किस्म के चूज़े भी रखे हुए हैं और इन्होंने साथ में हर किस्म के असील मुर्गे और मुर्गियाँ भी रखी हुई हैं, जिनमें फैंसी, बैंगम और असील शामिल हैं।